हेलो फ्रेंड्स, मैं आपके लिए लेके आया हूँ कॉपसिल्स डीएक्स सिरप, जो कि सिप्ला फार्मा की है। अगर आपको सूखी खांसी है तो आप इस कॉपसिल्स डीएक्स सिरप का इस्तेमाल कर सकते हो। इसका बहुत ही अच्छा और शानदार रिजल्ट है। आपको ये ऑनलाइन ऑफलाइन किसी भी प्रकार से आप इसे मंगा सकते हो। और अगर एलर्जी की वजह से आपको खांसी आ रही है तो भी कॉपसिल्स डीएक्स सिरप आपके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। आप इसे इस्तेमाल कर सकते हो। अगर खांसी की वजह से